बहुत सारे लोग ये भी कहते हैं, जैसे आपने नॉइज़ की बात की कि बहुत ज़्यादा नॉइज़ अगर सुन लोगे तो कान के पर्दे फट जाएंगे, तो इस बात में सच्चाई है कोई कि कान के पर्दे सच में फट सकते हैं ज़्यादा नॉइज़ सुनने की वजह से? एक्चुअली जैसे हमने बचपन से देखा है कि कहीं भी बॉम्ब ब्लास्ट होता है और इसके बाद एक आवाज़ साई की आती आवाज़ है, आती है, हाँ। दैट एक्चुअली वो ईयर ड्रम रप्चर की होती है कि जब बॉम्ब ब्लास्ट होता है ना, तो आसपास के शीशे टूट जाते हैं। वो फ्रिक्वेंसी की साउंड होगी तो ईयर ड्रम रप्चर हो जाएगा। नॉर्मली हमारे चिल्लाने तेज़ सांस लेने से या डीजे से ईयर ड्रम रप्चर नहीं होता। डीजे के बहुत ज़्यादा पास आ जाएंगे तो अगेन मैकेनिकल वेव्स भी साथ में आएंगी जो रप्चर कर सकती हैं। डायरेक्टली साउंड ऐसे रप्चर नहीं करता। नहीं करता है, तो मतलब जो लोग ऐसा करते हैं कि ज़्यादा चिल्लाओ मत वरना कान के पर्दे। अच्छा डॉक्टर, फिल्म का पर्दा डायलॉग फट भी है। जाएगा तो फिर भी जुड़ जाएगा, अच्छा, जुड़ लेकिन सकते इनर हैं। ईयर को डैमेज हो गया हाँ। लाउड साउंड से हुँ। तो वो ज़्यादातर रिकवर नहीं करता। करेक्ट, करेक्ट। अच्छा, एक फ़िल्म का डायलॉग भी, जैसे बहुत सारे लोग फ़िल्मों में बोलते हैं ना कि थप्पड़-वप्पड़ मार देंगे तो कान के पर्दे फट जाएँगे। तो इस बात में है कोई सच्चाई? हाँ, ये बिल्कुल सच है। अच्छा। अब पहले तो होता था कि चलो रैगिंग हो रही है, थप्पड़ मार रहे हैं, कान के पर्दे फट रहे हैं। अब तो जैसे मैं अपने डेली प्रैक्टिस में देखता हूँ तो बहुत सारे पेरेंट्स भी आते हैं, स्पेशली मदर्स, कि बच्चा खेल रहा था और उसने हाथ मार दिया। बेसिकली जो हमारी कान की जो ईयर कैनाल है, यदि उसको पूरी तरह से हम बंद कर दें तेज़ी से तो बंद हो जाएगा। अगर आपने थप्पड़ मारा और थोड़ा सा कान खुला रहा तो जो सा वेव्स अंदर जा रही हैं वो बाहर भी निकल जाएंगी, ईयर ड्रम बच जाएगा। लेकिन कंप्लीट ऑक्लूजन हो गया तो 100% पर्दा फट जाएगा। तो अच्छा। ये डेली हमारे पास पेशेंट्स आते रहते हैं। कि थप्पड़ मारने से कान के थप्पड़ पर्दे फट मारने गए से हैं। बच्चे भी आते हैं, बड़े भी आते हैं। तो बच्चों के भी, मतलब बड़ों लोगों के भी कान के पर्दे, क्या बच्चे के मारने से फट जाते हैं? ऐसे केसेस आते हैं हाँ, आपके पास? हाँ, बच्चे ने मार दिया? बच्चे ने थप्पड़ मार दिया और कान का पर्दा फट गया। ऐसे 2 साल के केसेस? बच्चे ने मार दिया। होता है, कान ये है, छोटा-सा छेद है यहाँ पे, इतना हो गया ना, बस फट गया। उसने ज़ोर से मारना है, धीरे से, मैंने तो धीरे से टच किया, ये ज़ोर से मारना है, फट जाएगा। 2 साल के बच्चे के मारने से भी हो हाँ, सकती है चीज़ें। बच्चा हाथ में कंघा लिया था, इवन दो जो हमारे बालों में लगाने के होता है कि वो खेलते हुए चला गया, तो सडनली ऑब्जेक्ट अंदर गया और उसने हिट कर दिया। बर्ड्स के काफ़ी सारे आते हैं कि आप बर्ड्स लेके क्लीन कर रहे थे, अचानक से पीछे से कोई आ गया या आपका हाथ टकरा गया और वो रप्चर हो गया। ज़्यादातर ये इंसिडेंटली होते हैं कि आप कर नहीं रहे होते, बस आपके कुछ ऑब्जेक्ट्स टकरा जाते हैं हाथ से और वो टच हो जाता है। तो तो एक्सीडेंटली होते हैं ये सारे। ओके। एक्सीडेंटल आपने बात की, तो कई बार क्या होता है ना, कोई फॉरेन बॉडी हमारे कान में चली गई, लेट सपोज कोई इंसेक्ट, चींटी, कई बार ऐसा होता है कि कान में चली गई, तो उसकी वजह से कान के अंदर हमें अजीब सी फीलिंग होने लगती है। तो इसको सही करने के लिए क्या कर सकते हैं और कैसे पता करें कि कान के अंदर कोई फॉरेन बॉडी गई है? सबसे पहले तो आपको कुछ मालूम चल जाता है। हुँ। नॉर्मली तो यदि इंसेक्ट गया है तो शार्प पेन होगा, शूटिंग पेन होगा, आपको तुरंत ही मालूम चल जाएगा, आप सारा कुछ छोड़ के कान के पीछे ही आओगे। नॉर्मली हो सकता है यदि सॉफ्ट कोई इंसेक्ट है जो वो आपको बाइट नहीं कर रहा है, तो कुछ मूव करने का आएगा, तो आपको समझ में आ जाएगा कि कान में कुछ है, पहली बात। अब कान में कुछ है तो आप निकालोगे कैसे? निकाल नहीं सकते हो। सबसे अच्छा तरीका है, जो देसी नुस्खे हम दूसरी चीज़ों के लिए यूज़ करते हैं, वो इस चीज़ के लिए है। लोग बोलते हैं ना कि तेल डाल लो कानों में, तो वो ये होता है कि तेल इस समय डाल लो कान में, जो भी इंसेक्ट होगा वो मर जाएगा, और थोड़ा-सा आप डाल के ऐसे रखो, थोड़ा-सा ज़्यादा तेल डालो, फिर ऐसे कर लो तो निकल भी आएगा वो। ओके। तो इस समय आप यूज़ कर सकते हो तेल का। हाँ, तो ऐसे लोग कहते हैं कि बाकी चीज़ों के लिए नहीं करना नहीं है। करना चाहिए। मतलब लोग जैसे नॉर्मली कहते हैं कि कान में तेल डाल के रखो, कानों की सफाई होती रहेगी। उस टाइम नहीं करना है? सफाई होती नहीं रहेगी, सफाई तो खुद ही करता है कान सफाई तो अपने। खुद ही हो रही है। अब जैसे अब पहले के ज़माने में इतने डॉक्टर्स भी नहीं होते थे, तो सभी जगह हुँ। सारी फैसिलिटीज़ भी नहीं होते थे, तो लोगों को नॉलेज था। वो जो तेल होता था, तेल को बॉयल करते थे, बॉयल करके ठंडा कर लेते थे कि जिससे उसके अंदर के बैक्टीरिया और फंगस मर जाएँ। अब जो हो जाते थे फिर वो ठंडा करके डाल लेते कुछ ड्रॉप्स की, अगर वैक्स की वजह से पेन हो रहा है, कॉमन है वैक्स की वजह से पेन होना, तो वो थोड़ा-सा वैक्स सॉफ्ट हो जाए तो पेन बंद हो जाए, कोई इंसेक्ट गया है तो वो थोड़ा-सा रिलीफ़ हो जाए, फिर आगे जाके दिखा सकें। तो रात के समय में या इमरजेंसी के टाइम में ये चीज़ें करी जाती थी पहले के ज़माने में। अब लेकिन लोगों ने उसमें बहुत सारी चीज़ कर दी हैं। कई लोग बड़े अच्छे से बताते हैं कि जी मैंने तो अजवाइन डाली थी, मैंने लहसुन डाला था। कान अब ये में? नहीं, तेल में। अच्छा, तेल में तेल उसको में नहीं, ये मिलाकर लहसुन का तेल भी डालते हैं लोग कान में। कान में, जो आप अच्छा। पूछ रहे थे ना क्या-क्या सुने हैं, तो हाँ। ये सारी लिस्ट ना अब बढ़ती जा रही है। सुनने वाला नहीं ओके। होता, ये वाली लिस्ट बढ़ती जा रही है कि वो तेल में लोग क्या-क्या मिला के डाल रहे हैं कि उसको मतलब नहीं क्या करना चाह रहे हैं। मतलब तेल में लहसुन, अजवाइन ये सब डाल के फिर उसको कान में डाल हाँ। रहे लोग ऐसा। अच्छा, इस तरह के मिथ्स भी लोग लेकर के आते हैं आपके पास। तो ज़्यादा तेल वगैरह डालने के केसेस आए हैं आपके पास कि बहुत ज़्यादा तेल चला गया है कान में, अब क्या करें, प्रॉब्लम हो रही है? नहीं, जनरली तेल निकल जाता है। तेल परेशान नहीं करता। अगर कान में वैक्स है तो फिर वो वैक्स सॉफ्ट हो गया है, तो एक फॉरेन बॉडी सेंसेशन रहेगा, कान भारी रहेगा, बंद-बंद रहेगा, तो उसको लेके आते हैं। केवल अगर कान पूरी तरह साफ है और आपने तेल डाल लिया तो वो निकल जाता है।
ये अलग बात है कि 4-5 दिन तक वो तेल अगर अंदर पड़ा रहा तो फिर फंगस लगने के चांसेस है, फंगल लगेगा, दैट मीन्स इन्फेक्शन है। तो फिर वही आपको इचिंग होना, इरिटेशन होना, और आपने इंजरी कर ली तो पेन होना और फिर डिस्चार्ज आना। ओके। आपने इन्फेक्शन की बात करी दी है तो उसी टॉपिक पर आते हैं। कई लोगों को ईयर इन्फेक्शन की प्रॉब्लम हो जाती है, तो इसके सिम्टम्स क्या होते हैं? क्यों हो जाता है ईयर इन्फेक्शन और इसको सही करने के लिए हम क्या करें? ईयर इन्फेक्शन में सबसे पहले तो ये होगा कि आपको मिनिमम से मिनिमम सोचे तो फॉरेन बॉडी सेंसेशन होगा कि लगेगा कि कान में कुछ है। उससे ज़्यादा होगा तो कान में थोड़ा-सा प्रिकिंग सेंसेशन होगा, पेन होगा। उससे ज़्यादा होगा तो कान में ब्लॉकेज वाली फीलिंग होगी। फिर कान से डिस्चार्ज आना, पानी जैसा आना या काला-काला डिस्चार्ज आना या पीली पस या हरी पस आना, और उसके बाद फिर सीवियर पेन हो जाना। ये वाले सिम्पटम्स रहते हैं जो कानों से होता है। बट ऑफ कोर्स की बात की स्टेजेज़ में जब बहुत ज़्यादा डिस्चार्ज है और भारीपन है तो सुनाई देना भी कम होता ही है। इसके लिए स्पेसिफिक ट्रीटमेंट होता है जो हम देख के ही कर सकते हैं कि किस तरीके का इन्फेक्शन है और क्या ट्रीट किया जाए। लोगों को बस ये है कि अंदर की सफाई छोड़ देनी चाहिए। कानों में कॉटन ज़्यादा देर लगा के नहीं रखना चाहिए। जनरली कान जब बहते हैं तो एक बड़ी मिथ है कि कान में कॉटन लगा कॉटन लो। लगा लो, हाँ। लेकिन कॉटन लगाने से होता ये है कि कॉटन उसको थोड़ा-सा वाटर को तो एब्ज़ॉर्ब कर लेती है, लेकिन जो अंदर की पस है वो थोड़ा-सा थिक होती जाती है। थिक होती जाएगी तो अंदर वो रुकती जाती है। रुकती जाएगी तो अंदर की ईयर कैनाल भी ज़्यादा लंबे समय तक वेट रहे तो फिर वो इन्फेक्शन ब्लॉक भी करती है, इन्फेक्शन को प्रमोट करती है। तो कान से जो पस आ रही है उसको बाहर से साफ़ कर लेना चाहिए। कान के आउटर पार्ट में आप थोड़ा-सा मॉइस्चराइज़र या ऑयल लगा सकते हो कि जो अंदर से कंटीन्यूअसली ड्रिपिंग हो रही है उसकी वजह से बाहर की स्किन पे एक्सफोलिएशन ना हो, जो बहुत कॉमन है। ये ओके। चीज़ करना चाहिए। आपने जितनी हम लोगों ने अभी कॉन्वर्सेशन की उसमें एक चीज़ तो मुझे समझ में आ गई कि जो कॉटन बड्स यूज़ करते हैं लोग वो कानों के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं नहीं, है। मेरा तो सिंपल है, मैं सिंपल एक उसमें जवाब देता हूँ, कॉटन बड आपने खरीदनी नहीं है। घर में इसकी कोई यूटिलिटी नहीं है। नहीं है, बिल्कुल भी। तो जो लोग बचपन से ही हमने भी अपने घरों में देखा ही है कि कुछ भी हो रहा है तो कॉटन बड से सफाई कर ली या उसी से हम लोग क्लीन, मतलब जो भी चीज़ें हैं उसी से कर रहे हैं, तो उसको हमें अवॉइड करना चाहिए। मूविंग ऑन, आगे बढ़ते हैं। जैसे हियरिंग लॉस की भी प्रॉब्लम कई लोगों को होने लगती है। इसके क्या सिम्पटम्स हो सकते हैं अडल्ट्स में भी और बेबीज़ में भी? जैसे मेरा पूछने का मतलब सवाल ये है कि अडल्ट्स में अगर होगी तो वो मोस्टली बता पाएँगे, लेकिन जो छोटे बच्चे होते हैं, अगर उनमें हियरिंग लॉस की प्रॉब्लम होगी तो फिर वो कैसे बताएँ? देखो, हियरिंग लॉस की प्रॉब्लम तो न्यूबॉर्न में भी हो सकता है कि जो बच्चा पैदा हुआ वो सुन नहीं रहा हो। अब बेसिकली कुछ एक रिफ्लेक्सेस होते हैं, जैसे स्टार्टल रिफ्लेक्स हो गया कि बाहर की एक तेज़ साउंड आई और बच्चा हिल गया। उससे समझ में आ जाता है कि बच्चा सुन रहा है, साउंड को स्टिमुलेट रिस्पॉन्ड किया है। तो सबसे पहले तो हमें उसी से मालूम चल जाता है। फिर मदर ने आवाज़ दी, बच्चे ने स्माइल दी, सोशल स्माइल। तो इस तरीके से बच्चों का हियरिंग लॉस मालूम चल जाता है। आजकल ये यूनिवर्सल प्रोग्राम है स्क्रीनिंग का, ऑटो एकॉस्टिक एमिशन करके टेस्ट होता है जो बचपन में बच्चे के पैदा होने के बाद होता है। उसमें अगर पास हो जाता है बच्चा तो ठीक है, अगर नहीं होता है तो फिर उसको दोबारा 1 महीने बाद करते हैं, और ऐसे बच्चों को हम अपने उसमें फ़ॉलोअप में रखते हैं फिर कि जिनका हियरिंग लॉस सस्पेक्टेड है या हियरिंग लॉस है, अकॉर्डिंगली आगे ट्रीटमेंट करते हैं। एडल्ट्स में तो फिर या तो फैमिली बता देगी या फिर काम कर रहा है तो मालूम चल जाएगा कि इस तरफ से नहीं सुन रहा है या उस तरफ से नहीं सुन रहा है या सामने वाले को 2 बार बोलना पड़ रहा है। घर में भी यही होता है कि टीवी तेज़ देख रहे हैं, हमारी नहीं सुन रहे हैं, अपने में मगन हो जाना, ये कॉमन कंप्लेंट्स है जो बाकी लोग लेके आते हैं अगर पेशेंट खुद नहीं लेके आ रहा है। यदि आपका हमारा पेशेंट वर्किंग है तो उसको खुद ही बता देता है कि मेरे को समझ में नहीं आ रहा है, कुछ मिस कर रहा हूँ मैं। तो आज की डेट में लोग मिस नहीं कर सकते सुनने का, वो आ जाते हैं ट्रीटमेंट के लिए। पर्टिकुलरली ये वाला हमें ध्यान रखना होता है स्कूल गोइंग के बच्चों में। बचपन में तो हमने देख लिया, एडल्ट्स में हमने देख लिया, लेकिन जो स्कूल गोइंग चिल्ड्रन है, वहाँ वो बच्चे नहीं बताते। वहाँ पर्टिकुलरली हमें ध्यान रखना होता है कि बच्चा अगर टीवी तेज़ देख रहा है और हमारी नहीं सुन रहा, तो दैट मीन्स कि वो कम सुन रहा है। बच्चों में टेम्परेरी हियरिंग लॉस बहुत कॉमन है। जिन बच्चों को सर्दी जुकाम ज़्यादा होता है उनका हियरिंग लॉस भी बीच-बीच में होता रहता है। तो इस बीच का ध्यान रखना चाहिए कि बच्चे को सर्दी जुकाम हुआ, पेरेंट्स ने तो बोल दिया कि 2 महीने से सर्दी जुकाम चल रहा है, लेकिन 2 महीने से जो बच्चा साथ में कम सुन रहा है, तो वो भी एक लॉस है उसका, स्कूल का भी, गेम्स का भी और बाकी एक्टिविटीज़ का भी। करेक्ट, एग्जैक्टली। डॉक्टर, एक और चीज़ है, यहाँ पर बहुत सारे लोग बोलते हैं कि कान में सीटी वाली आवाज़ आ रही है। ये क्यों होता है और इसको हम कैसे ठीक कर सकते हैं? कान में सीटी बजना बहुत ही कॉमन सिम्पटम है। ढेर सारे रीजन्स हो सकते हैं। मोस्ट कॉमन रीजन तो ओल्ड एज में हियरिंग लॉस है कि जैसे-जैसे हमारी सुनाई देने की नर्व्स कमज़ोर होती हैं, कान में सीटी भी बजती हैं। तो अब ट्रीटमेंट बहुत सारे हैं इसके। डिपेंड करता है कि हम कॉज को आइडेंटिफाई कर पा रहे हैं या नहीं कर पा रहे। सिंपली अगर कान में इन्फेक्शन है, मिडल ईयर इन्फेक्शन है या दूसरे हमारे साइनस के इन्फेक्शन है जिसकी वजह से सीटी बज रही है,
अगर हम इनके रीजन्स को ठीक कर दें तो सीटी बजना ठीक हो जाता है। ओके, तो मतलब ये क्यों होता है? ज़्यादातर लोगों को कई बार ऐसा होता है कि कुछ टाइम के लिए हुआ फिर ठीक हो गया, फिर एक दिन जैसे कभी नहीं हुआ, अचानक से महीने में एक बार हुआ लेकिन फिर बाकी दिनों में नॉर्मल है, तो ये भी किसी चीज़ का साइन है या कभी कभी ये होना नॉर्मल है? हमारे जो अंदर के कान हैं, जिसमें हेयर सेल्स होते हैं, जिसमें हमारे नर्व्स होती हैं, इनकी इंजरी की वजह से होती है। ये कुछ सेकंड्स के लिए जो साउंड होती है, हमारा जो ब्लड का प्रेशर है, ब्लड का सर्कुलेशन टेम्परेरी जो हैम्पर होता है, उससे हमारे जो कॉक्लिया में थोड़ा सा डैमेज होता है। इन सब की वजह से भी ये सीटी बजती है। ओके, तो ठीक बहुत है। सारे फैक्टर्स हैं। ओके, डॉक्टर कुछ एनवायरमेंटल फैक्टर्स की भी बात कर लेते हैं। हम लोग एयर पोल्यूशन पे बात करते हैं, वाटर पोल्यूशन पे बात करते हैं, नॉइज़ पोल्यूशन की बात बहुत कम होती है। इंडिया में तो आई गेस एक सिटी भी है जिसको मतलब नॉइज़ पोल्यूशन के लिए बोला गया है कि वहाँ बहुत ज़्यादा नॉइज़ पोल्यूशन होता है। तो नॉइज़ पोल्यूशन की वजह से हमारे कान पर क्या असर पड़ता है? हाँ, मैंने जैसे आपको पहले ही बताया है कि जैसे डेसिबल्स में है, 70 डेसिबल का साउंड कितने भी टाइम सुन सकते हैं, 80-90 इससे ऊपर बढ़ता जाए। अगर किसी आपकी सिटी का पॉल्यूशन 90-95 डेसिबल्स की रेंज में आ रहा है, 85 डेसिबल्स की रेंज में आ रहा है, तो आप बाहर खुले में कितनी देर रहोगे? इससे ज़्यादा रहोगे तो आपके कान पे सुनाई देने पे अंतर पड़ेगा। आप कम सुनोगे तो वैसे भी आपको लाइफ़स्टाइल रिलेटेड प्रॉब्लम्स आएँगी, स्ट्रेस होगा, हाइपरटेंशन होगा और दूसरी प्रॉब्लम्स आने लगेंगी। जैसे कि अब हम सिंपल जैसे इंडिया में है, क्रिकेट मैच देखने जाते हैं, तो वहाँ पे स्टेडियम का साउंड ही 120-130 डेसिबल्स की रेंज में होता है। आप लगातार 8 से 10 घंटे देखते हो। तो ऐसे पेशेंट्स आते हैं हमारे पास ना, शादी के बाद जिसमें डीजे में डांस कर लिया और उसके बाद हियरिंग लॉस हो गया। ये हमारे लिए बड़ा कॉमन है कि इस तरीके के पेशेंट्स आते रहते हैं। आते रहे। तो ये मतलब 1-2 बार के ट्रीटमेंट से सही हो जाता है कि इससे कोई परमानेंट डैमेज तो नहीं हो सकता? अ, हाँ, परमानेंट डैमेज होता है, सारे रिकवर नहीं करते। ओके, तो कुछ केसेस आप शेयर करना चाहेंगे जो इन कारणों की वजह से परमानेंट डैमेज ये तो नॉर्मली सफर? पेशेंट्स आते रहते हैं। हाँ, उनको हम जो भी नर्व टॉनिक्स हैं और दूसरे एंटीऑक्सीडेंट्स हैं और वो सारी चीज़ें देते हैं कि ये खुद से रिकवर कर जाए। अल्टीमेटली डैमेज हुआ है तो रिकवर खुद से होना है, हम केवल सप्लीमेंट दे सकते हैं। थोड़ा सा अगर एडिमा वगैरह है तो हम स्टेरॉइड्स दे के या दूसरी चीज़ें दे के उसको कर सकते हैं। साथ में कोई कोमॉर्बिडिटी है तो उसको कंट्रोल कर सकते हैं। रिकवर तो बॉडी ने खुद ही करना है। एग्जैक्टली। तो मतलब इससे कुछ परमानेंट डैमेज के चांसेस भी हो सकते होते हैं। होते डॉक्टर बहुत सारे लोगों का एक और सवाल रहता है कि कानों के शेप को बड़ा वो जज करते हैं कि जैसे किसी के कान छोटे हैं, बड़े हैं या दोनों कानों का साइज़ भी सेम नहीं है, किसी के कान थोड़े से आगे से टेढ़े मेढ़े हैं, तो इससे क्या हियरिंग पर कोई इफेक्ट पड़ता है कान के साइज से? नहीं। ऐसा कुछ नहीं है, सबका अगर एनिमल्स में होता है, एनिमल्स में ना मसल्स होती हैं, बेसिकली मसल्स हमारे कानों में भी हैं, लेकिन बड़ा रेयर है कि आप देखें कोई अपना इंसान अपने कान को मोबिलाइज कर पाता हो। तो वो डायरेक्शनल प्रोपोनेंस एनिमल्स में होती है, वो अपने कानों को करके सुन सकते हैं दूसरे की कहाँ से आ रही है। एक बार साउंड आई फिर उन्होंने कान के जो हमारा आउटर पार्ट है जिसको हम पिन्ना बोलते हैं, उसको उस डायरेक्शन में ले जाके वो थोड़ा सा और कॉन्सेंट्रेट कर पाते हैं। हमारे ईयर कैनाल का शेप भी ऐसा होता है कि साउंड को ओरिजिनेट होते हुए सही जगह डायरेक्शनल, तो ये साउंड का एनहेंसमेंट का काम करते तो हैं, लेकिन हाँ, किसी के आउटर पार्ट ऐसे होने से इंसान को पड़ता हो ऐसा नहीं है, क्योंकि हम वो सारी मसल्स यूज करते ही नहीं हैं। ओके, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर ना जैसे आपने जानवरों की बात की है तो लोग कहते हैं कि जैसे खरगोश और कुत्ते के कान बड़े सेंसिटिव होते हैं, वो हर चीज़ बड़ जल्दी सुन लेते हैं। तो बहुत सारे लोग जिन्हें ज़्यादा सुनाई देने लगता है कि मुझे दूर दूर तक का सुनाई दे रहा है और किन्हीं को पास का भी नहीं सुनाई देता है, तो उसको लोग जानवरों से कनेक्ट करते हैं कि तुम्हारे कान खरगोश जैसे हैं या कुत्ते जैसे तुम ज़्यादा सुन लेते हो। तो ऐसे लोग के साथ क्या हो जाता है कि वो इतना ज़्यादा सुन लेते हैं? माइंड कंसंट्रेशन। माइंड कंसंट्रेशन। ओके, आप मतलब जितना कंसंट्रेट करोगे उतनी दूर का सुन पाओगे। ओके, अच्छा, तो कितने दूर तक हम सुन सकते हैं अगर हमने माइंड वैसा पे? कुछ डॉक्यूमेंटेड नहीं है, लेकिन हाँ, लोग तो बोलते हैं माइल्स दूर का सुन लेते हैं। इवन दो आप जैसे आर्मी में देखो तो वहाँ तो पर्टिकुलरली ट्रेनिंग भी होती है लोगों की कि वो उस कमरे में क्या हो रहा है वहाँ की आवाज़ भी सुन सकें। तो ये तो हमें अपने ऊपर ट्रेन करना है। तो हम ट्रेन करेंगे तो अपने हमारे कान सुन पाएंगे। तो ऐसी ट्रेनिंग होती है जिसमें हम हाँ, कानों को ट्रेन करते हैं कि हमें हम दूर अपने तक का खुद से ही सुन। करना है हम्म, कि हम कंसंट्रेट करेंगे, बाकी अपने जो रिसेप्टर्स हैं उनको थोड़ा सा रेस्ट देंगे। केवल हम इसका ऑडियो वाले रिसेप्टर का कान का यूज करेंगे तो डेफिनेटली ज़्यादा कंसंट्रेट कर पाएंगे, ज़्यादा अच्छे से सुन पाएंगे उस चीज़ को। करेक्ट करेक्ट। अच्छा, कानों के लिए भी कोई एक्सरसाइज या योगा होता है जो कानों की हेल्थ के लिए अच्छा हो? नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं। ऐसा कुछ नहीं होता जैसे जो लोग फेस योगा या बॉडी के लिए करते हैं, कान के लिए ऐसा कुछ नहीं होता? ठीक है। डॉक्टर, एक और चीज़ है कि जब हम हाई एल्टीट्यूड पर जाते हैं या मोस्टली प्लेन में या बहुत ज़्यादा पहाड़ों पर अगर चढ़ लिए ऊपर तो कान में प्रॉब्लम होने लगती है, तो ये सब क्यों होता है और क्या इससे तो कोई परमानेंट डैमेज नहीं हो सकता? नॉर्मली नॉर्मल पर्सन में परमानेंट डैमेज नहीं होता। कान के हमारे जैसे पर्दा है, कान के हमारे 3 पार्ट हैं, आउटर पार्ट, मिडिल पार्ट, इनर पार्ट।
जो कान का पर्दा है वो हमारे आउटर पार्ट और मिडिल पार्ट को सेपरेट कर रहा है। कान के पर्दे के इस तरफ भी हवा है और कान के पर्दे के दूसरे तरफ भी हवा है। तो जब हम हाई एल्टीट्यूड पे जाते हैं और हमारे बाहर का एनवायरनमेंट का, जैसे हम बोलते हैं ऑक्सीजन लेवल कम है, वैसे ही एटमॉस्फेरिक प्रेशर भी कम हो रहा होता है, ओके। जिसकी वजह से कान के पर्दे के पीछे एक नेगेटिव प्रेशर बनता है, कान का पर्दा अंदर खिंचता है और हमें लगता है कि कान हमारा खुल रहा है, बंद हो रहा है। उसमें हम सिंपली थोड़ा सा एक्सरसाइज कर लेते हैं, थोड़ा सा नाक बंद करके मुंह को फुला लेते हैं, थोड़ा सा हम च्युइंगम वगैरह यूज़ कर लेते हैं, कुछ सॉलो कर लेते हैं, पानी कर लेते हैं, हवा कान के पर्दे के पीछे चली जाती है और हम नॉर्मल हो जाते हैं। अगर किसी को नाक की प्रॉब्लम है और नाक और कान के बीच की ट्यूब, जिसको स्टिकन ट्यूब बोलते हैं, उसकी प्रॉब्लम है, तो इन लोगों को कान में दर्द भी ज़्यादा होता है, कान में ब्लॉकेज भी लंबे टाइम तक रहता है। एयर ट्रेवल के टाइम अगर अंदर ज़्यादा डैमेज हुआ, जैसे हमारी राउंड विंडो है, यदि वो मेम्ब्रेन रप्चर हो गई तो फिर हियरिंग लॉस हो सकता है और सीवियर वर्टिगो हो सकता है। नॉर्मली ये चीज़ें नहीं होती हैं, बट रेयर केसेस में ऐसा हो सकता है। हाँ। और जब भी हमें सर्दी जुकाम है, गला ख़राब है, अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन है, हमें थोड़ा सा हाई एल्टीट्यूड पे नहीं जाना चाहिए, एयर ट्रेवल नहीं करना चाहिए। हमें मेडिसिन यदि बहुत ज़रूरी है तो मेडिसिन के साथ, प्रिकॉशंस के साथ करना चाहिए। डॉक्टर्स बता देते हैं कि क्या क्या प्रॉब्लम्स हो सकती हैं और फिर क्या करना है उसका सोल्यूशन। ओके डॉक्टर, तो ऐसा भी होता है क्या कि स्नोरिंग की वजह से भी, जो लोग, ऐसा बोला जाता है कि जो ज़्यादा खराटे लेते हैं उन्हें कानों से जुड़ी कोई दिक्कत हो सकती है? हाँ, हमारे नाक के पीछे वाले पार्ट से ही जो ट्यूब है वो कानों तक जाती है, तो स्नोरिंग से कुछ कुछ केसेस में कानों की प्रॉब्लम हो सकती है। तो क्या क्या सिम्टम्स हमें अवॉइड करना चाहिए? जैसे बहुत ज़्यादा लोग बहुत तेज़ खराटे लेते हैं, अलग अलग टाइप के खराटे लेते हैं, तो हम कैसे आइडेंटिफाई करें इसको कि इन्हें कोई कान की दिक्कत हो सकती है? वो दिखा के ही कर सकते हैं, वो ना एक ईएनटी स्पेशलिस्ट देख के ही बता सकता है कि स्नोरिंग का हेल्थ पे इफेक्ट पड़ रहा है या नहीं पड़ रहा है। नहीं पड़ रहा, ओके। तो जैसे अगर वो किसी पार्टनर के साथ अपने सो रहे हैं, तो उनके पार्टनर को आप अगर कुछ बताना चाहें कि अगर इस टाइप के थोड़े से अलग, जैसे यूजुअली लोग कई बार थके ज़्यादा रहते हैं तो कहते हैं कि उनका नाक बज रहा है या खराटे ले रहे हैं, लेकिन अगर डेली ही ये प्रॉब्लम हो रही है तो फिर उन्हें ईएनटी स्पेशलिस्ट के पास जाना चाहिए। तो एक बार अगर आप उन्हें कुछ बताना चाहें तो। ये भी एक मिथ है कि हम अच्छा। थके हुए ज़्यादा हैं तो में स्नोरिंग ज़्यादा होगी। अच्छा, ये मिथ है? बचपन से लोग जनरल बोलते आ रहे हैं कि ज़्यादा हाँ, थक गए इसी वजह से खराटे ले रहे एक्चुअली हैं। ज़्यादा थके हुए हैं तो नींद जल्दी आ जाती है। जितने जल्दी नींद आएगी उतने जल्दी हम गहरी नींद में जा पाएंगे। जैसे बेसिकली हमारे ना सोने के दो पार्ट हैं, हम मेडिकल लैंग्वेज तो बोल देते हैं रैम स्लीप और नॉन रैम स्लीप। बेसिकली समझने की बात है, जो रैम वाला पार्ट है या जो गहरी नींद वाला पार्ट है उसी में हमें सपने आते हैं। उस वाले पार्ट में हमारे बॉडी के सारे मसल्स रिलैक्स हो जाते हैं। अब अगर सारे मसल्स रिलैक्स हो गए हैं, माइंड रिलैक्स हो गया है, मसल्स के रिलैक्स होने से अगर सांस का रास्ता रुक रहा है तो जो खर्राटे बीच बीच में बंद हो जाते हैं कुछ सेकंड्स के लिए, वो खतरनाक है कि आदमी खर्राटे ले रहा है, फिर खर्राटे रुक गए, फिर एकदम से शरीर में कुछ हलचल हुई, फिर खर्राटे चालू हो गए। और ये जब चीज़ बार बार हो रही होती है, जो आपकी आवाज़, ये साउंड जो खर्राटे का है बीच बीच में रुक रहा है, दैट मीन्स कि ऑक्सीजन का लेवल बॉडी में बीच बीच में कम हो रहा है, तो ये पूरी बॉडी को इफेक्ट करेगा, हार्ट को अफेक्ट करेगा। ऐसी कंडीशंस को बोलते हैं ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया। तो हमें फिर थोड़ा सा इसके लिए रहना पड़ेगा, रहना दैट इज पड़ेगा नॉट अ अलर्ट गुड अगर थिंग, ऐसी ये प्रॉब्लम आपका हो। हेल्थ हैजर्ड है। ओके, ठीक है। डॉक्टर, ईयर पियर्सिंग हमारे यहाँ पे बहुत सालों से हर कोई कराता रहा है, तो आजकल जैसे ट्रेंड है कि मोस्टली तो हम लोग एक जगह ही कान में पियर्सिंग कराते हैं। आजकल लोग हर पूरे जगह पर कान में बहुत सारी पियर्सिंग करा लेते हैं, तो कान छदवाने का भी कानों पर कोई असर पड़ता है? नॉर्मली जो पहले करते थे वो ईयर लोब्यूल पे करते थे। ईयर लोब्यूल वाले पार्ट में कार्टिलेज नहीं होती। यहाँ अब पर ये वाले पार्ट पर, हाँ। ये नीचे वाले पार्ट में कार्टिलेज नहीं होती, नरम हड्डी नहीं होती है, तो इसमें इन्फेक्शन होगा भी तो ठीक हो जल्दी हो जाएगा। जैसे जैसे हम ऊपर की तरफ जो पियर्सिंग कराते हैं वहाँ कार्टिलेज है, और वहाँ पे अगर इन्फेक्शन हुआ, जैसे लोग कहते हैं कि मेरे को तो नीचे भी इन्फेक्शन हुआ था, कुछ दिन पस आई थी, थोड़ा सा पेन हुआ था और 4-5 दिन में ठीक हो गया था, लेकिन अगर ऊपर वाले पार्ट में पस रहेगी और कंटिन्यूस रहेगा तो इन्फेक्शन कार्टिलेज में जा सकता है। कार्टिलेज में चला गया इन्फेक्शन तो दैट विल टेक मंथ्स, और हाँ डिफॉर्मिटी होती है। तो ये आपका कॉस्मेटिक पार्ट है, बाहर का आपका है, तो वो चेंज भी हो सकता है। तो क्या सीवियर हो सकता है इसमें या वर्स हो सकता है? डिफॉर्मिटी, ओके, ठीक है। डिफॉर्मिटी, कान का शेप चेंज हो जाना। अच्छा, ऐसा हो सकता है चीज़ें। बहुत सारे लोगों के साथ क्या होता है ना कि जो, जैसे आपने कहा ना यहाँ पर पियर्सिंग कराते हैं, तो विद टाइम वो पियर्सिंग का जो साइज है बढ़ते रहते और उनका कान कट जाता है। ऐसा क्यों होता है? इतना बड़ा बेसिकली वेट की वजह से है, वो तो जितना वेट होगा उतना जल्दी वो कटता जाएगा स्किन, वो तो सॉफ्ट पार्ट है बॉडी का। ओके, तो मेटल का भी कोई रोल होता है कि हमें, जैसे कहा जाता है कि अगर आप सोना या चांदी पहनते तो वो आपके कान के लिए ज़्यादा अच्छा है, और जो बाकी मेटल्स होते हैं वो पहनो तो ख़राब हो सकता है कान, ऐसा भी कुछ है? वो आपको पहन के समझ में आ जाता है। बेसिकली ना मेटल्स के लिए भी एलर्जी होती है, हाँ।
आपने देखा होगा कुछ फ्रेंड्स आपके हैं जो केवल गोल्ड के अलावा कुछ भी नहीं पहन पहन पाते हैं क्योंकि स्किन में एलर्जी हो जाती है, तो वो आपको पहनने से समझ में आ जाएगी, अदरवाइज कोई डिफरेंस नहीं है। अच्छा, उसमें कोई डिफरेंस नहीं है वैसे।